महिंद्रा जीवो 245 4x4 डैम हो रहा है। ले गया तो सारा स्लिपरी मारा तुम लोग बंदे चारों है 4x4 है। हाँ जी इधर इधर इसकी जमीन पाड़ रहा है। शाबाश। हाँ जोर तो बहुत लगा रहा है तो लोड भी नहीं मार रहा। महिंद्रा जीवो 245 DI पट जमीन को पाड़ रहा है। क्या 2-3 आदमी खड़े हो जाओ इसमें। तो खड़े हो जाओ इस पे, इसका खड़े हो जाओ 2-3 आदमी। शाबाश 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 ताकत। दमदार ट्रैक्टर है। 4,60,000 कीमत रखी है इसकी। किसान के लिए तो बहुत महंगा है। किसान पे इतना पैसा कहाँ है। तो सरकार 50% की सब्सिडी दे इसमें जब किसान ले सकता है। किसान को चाहिए ऐसा ट्रैक्टर जो 50-60 कुंटल वजन भी ले जाए। किसान चला रहा है। शाबाश दबा दे पूरा। हमें ना साढ़े को दबा दे। आज यूनिवर्सिटी में मेला भर रहा है। नए नए ट्रैक्टर आए हैं। सभी अपना प्रदर्शन कर रहे हैं। ओह